फातिहा। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسين مني وأنا من الحسين أحب الله من أحب حسين إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة صلوات بر محمد عباس باغ میں ہوگی نا تو دو چیزیں پہلے آپ گزارشات سے سماعت فرما لیں ایک تو یہ کہ ہمارے یہ شاداب صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ کا 40th کل 10 PM انشاءاللہ جو ہے وہ عباس باغ کربلا میں منعقد ہے جس کو مولانا ابوالقاسم صاحب قبلہ جو آسٹریلیا سے تشریف لا رہے ہیں خطاب فرمائیں گے اور دوسری گزارش یہ ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور سورہ توحید کی تلاوت فرما کے قدیر حسین ابن نثار حسین ام رباب بنت ظہیر حسین سید آل ابا ابن اعجاز حسین ان مرحومین کی روحوں کو ایصال فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد كذلك الله ربي اللهم صل على ماه مبارك رجب کی آج آخری شب ہے 29 تو ہو ہی گئی چاند نہیں ہوا تو کل شب اول شعبان ہے اور اس ماہ مبارک رجب میں بڑی مناسبتیں ہیں اس سے پہلے گزارش بھی اس دن کچھ کر چکا ہوں سیوم والی مجلس میں ان کے ہاں ہلکا سا اس میں کل کی جو تاریخ گزری وہ اہم ترین تاریخ تھی اور یہ تاریخ وہ ہے کہ جس نے قیامت تک کے لیے اسلام کو محفوظ کر دیا ہے تو اسی مناسبت سے میں نے دو حدیثیں آپ کی خدمت میں نقل کی ہیں اور دھیرے دھیرے جو ہے وہ گفتگو اسی پر ہوگی ایک گھنٹہ انشاءاللہ 9:15 آپ کی زحمت اللہ نے چاہا تو تمام ہے پہلی حدیث جو گزارش کی گئی وہ بھی مشہور ہے دوسری بھی مشہور ہے حضرت نے فرمایا کہ ان الحسین
मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजाह। हुसैन हिदायत का चिराग है, नजात की कश्ती है। गोया पैगंबर ने हमको आपको ये नुस्खा दे दिया कि हिदायत चाहते हो तो हुसैन के पास आओ, नजात चाहते हो तो दरे हुसैन पर आओ, बग़ैर इनके ना हिदायत मिल सकती है ना नजात मिल सकती है। सर चश्मे नजात, कश्ती नजात हजरत की ज़ाते मुबारक है। दूसरी हदीस है, 10 मिनट इस पर भी रुकेंगे फिर आ जाएंगे कल के एतबार से, और वो भी हदीस बड़ी मशहूर है और एक बहुत बड़ा क्या कहते हैं मजलिसों का फ़ायदा ये है कि न जाने कितनी हदीसें कितनी रिवायतें इन मजालिस के फैज से हमारे बच्चों को भी याद है, और ये बहुत बड़ा जो है वो कारनामा है इन मजालिस का। बल्कि मजालिस में तो बड़ी अजीब बात ये है कि इकट्ठा होंगे सब हुसैन के नाम पर, आप जहां भी देखिए क्या लिखा है कि मजलिसे हुसैन सा, लेकिन नाम पर हुसैन के आदम का भी जिक्र है, नूह का भी है, इब्राहिम का भी है, मूसा का भी है, ईसा का भी है, नाम इनका है, तस्करा सबका है। सलावात दर मोहम्मद। अभी तो जगह है, आगे जब और लोग आएंगे देखा जाएगा जगह जो है, क्या फायदा ठंडक में बैठने से। तो ये भी उन्हीं मशहूर हदीसों में से है कि हजरत ने फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। अच्छा, बहुत रेयर ऐसा होता है कि कुछ हदीसें जो मुत्तफक अलैह बोलते हैं ना, मुत्तफक अलैह, तो मुत्तफक अलैह का मतलब क्या है कि शियों के यहाँ भी उसी अहमियत की हामिल है और अहले सुन्नत के यहाँ भी उसी अहमियत की हामिल है। आपको यह हदीस सही मुस्लिम में भी मिल जाएगी और शिया किताबों में तो आई है, कोई फ़र्क नहीं है, बस एक ज़रा सा अलिफ लाम का इधर उधर है, कहीं अलिफ लाम है कहीं नहीं है। हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन या हुसैन मिन्नी व अना मिनल, सही मुस्लिम में जो है उसमें अलिफ लाम के साथ है, वही मशहूर भी है। हुसैन मुझसे है और मैं, इसके बाद जो हदीस का टुकड़ा है, अब क्यों नहीं पढ़ा जाता नहीं मालूम, लेकिन ये पूरी हदीस यूँ है, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन अहब्बल्लाहु मन अहब्बा हुसैन। यहाँ पर एक मिनट आप रुक जाइए, अरबी जबान में, अरबी के हर जबान में अभी है कि हमको अरबी पता है, अंग्रेजी पता नहीं तो इसलिए अरबी कह रहे हैं, इसका मतलब ये थोड़ी है कि इंग्लिश में नहीं है या उर्दू में नहीं है या हिंदी में नहीं है। तो अरबी जबान में जो हम लोगों को पढ़ाया गया वो ये कि जुमले की दो किस्में हैं, एक है जुमले खबरिया और एक कहलाता है जुमले इंशाइया। अब उसको क्या अंग्रेजी में कहेंगे नहीं मालूम मुझको। जुमले खबरिया उसे कहते हैं कि जिसमें सुनने वाले को कोई खबर मालूम हो, जैसे वो आया वो गया, उसने खाया उसने मजलिस पढ़ी, ये जुमला जुमले खबरिया। जुमले इंशाइया किसे कहते हैं? जुमले इंशाइया वो है कि जिसमें खबर ना हो, आप फेल को ईजाद करने के लिए कह रहे हो, आओ बैठो मत बोलो, हाँ जोर से ताकि और लोगों को भी, अब हम दोहरा तो पाएंगे नहीं, जबान जल्दी टूट, इम्परेटिव, हाँ इम्परेटिव, ये सलावात समझा। तो इसको कहते हैं इंशा, इंशा के मानी ईजाद। तो इंशा की बड़ी किस्में हैं, जैसे दुआ जो है वो भी इंशा की लाइन में आता है, पालने वाले ऐसा कर दे, तो ये खबर थोड़ी है, आप उस फेल के ईजाद की बात कर रहे हैं, मत खाओ। तो अब यहां के ऊपर ये जो जुमला है अहब्बल्लाहु मन अहब्ब हुसैना, बास कहते हैं कि मुमकिन है कि जुमला जुमले खबरिया हो,
अगर जुमले खबरिया है तो तर्जुमा क्या होगा? हुसैन मुझसे है और मैं अहब अल्लाह मन अहब हुसैना, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है जो हुसैन से पैगंबर खबर दे रहा है। ये जुमले बास कहते हैं मुमकिन है ये जुमला खबरिया ना हो, हो सकता है ये इंशा हो, जुमले इंशाइया हो। तो अब जितनी किस्में इंशा की हो सकती हैं एक ही इसमें फिट बैठती है कि अगर जुमला जुमले इंशाइया है तो हो नहीं सकता उस वक्त तक जब तक दुआ के मानी में ना हो। और अब अगर दुआ के मानी में है तो वीडियो तो किताब में नहीं होता ना, हर आदमी अपने जौक से तसव्वुर कर सकता है। तो अब अगर इंशा के मानी में है तो आप सोचिए हजरत ने कैसे कहा होगा। मेरी अकल में जो बात आई है हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन अहब अल्लाह मन अहब हुसैन, हुसैन मुझसे और मैं हुसैन से हूं, खुदा उससे मोहब्बत कर जो हुसैन से मोहब्बत करे। तो दुआ के मानी, अब अगर दुआ के मानी में है तो दुनिया में किसी की दुआ कबूल हो या ना हो, है किसी माई के लाल में ये दम तक कहेगा माजल्लाह नबी की दुआ रद्द हो गई, जबकि नबी के बारे में तो कुरान कहता है ना यार टेंशन मत लो, तुम लोग बड़े से बड़े गुनाहगार को कुरान कहता टेंशन मत लो, हमारे पैगंबर के पास आ जाओ काम हो जाएगा। सलवार पढ़िए इरशाद होता है, अब ये कुरान की आयत है वलौ अन्नहुम इज़लमु अन्फुसहुम जाऊक, वो लोग जिन्होंने अपने नफ्स के ऊपर जुल्म किया है, मुराद ये कि गुनाह किया है ना। हम लोगों को मौला ने भी सिखाया है दुआ कुबाल पढ़ते हैं ना, क्या गलम तो नफसी पालने वाले हमने अपने ऊपर जुल्म किया है, तो गुनाह करता है तो अपने ऊपर तो जुल्म है ना। तो वलौ अन्नहुम इज़लमु अन्फुसहुम, वो लोग जिन्होंने गुनाह की वजह से अपने नफ्सों पर जुल्म किया है यानी गुनाह किया, जाऊक पैगंबर से खिताब के अंदाज में कुरान कह रहा है अगर वो आपके पास आ जाते हैं यानी रसूलुल्लाह के पास, तब खाली आने से नहीं जाऊक फस्तगफरुल्लाह, और आपके पास आके इस्तगफार करते हैं, लेकिन अकेले के चिल्लाने से कुछ नहीं होगा। वस्तगफरल्लाहुमुर रसूल, और इनके लिए रसूलुल्लाह भी इस्तगफार कर दें। लवजदुल्लाह तौबा रहीमा, तब ये देखते कि अल्लाह कितना जबरदस्त तौबा कबूल करने वाला है, अल्लाह कितना जबरदस्त रहम करने वाला है। तो कुरान की रूह से बड़ा मुजरिम अगर हमारे नबी के पास आ जाए और हमारा पैगंबर हाथ उठा दे तो बख्शिश यकीनी है, तो सारी दुनिया की दुआ कबूल हो, नबी के तुफैल में खुद नबी की दुआ कबूल नहीं होगी। और नबी की दुआ क्या है? खुदा उससे मोहब्बत कर जो हुसैन से मोहब्बत कर। लिहाजा एक चीज मैं अपने गुजारिश कर दूं दरोगा जी के देखिए 9 मन तेल का इंतजार जरूरी नहीं है, समझ गया? पता नहीं कब होगा 9 मन तेल, कब क्या होगा, उसका इंतजार मत कीजिए। इसलिए कि अब जो है ना हज पर अगर जाना है तो कितना लग रहा है? 8 लाख, 5 लाख, समझ गए? अब तो 5 लाख तो बड़ा मुश्किल काम है आम आदमी के लिए, मगर लाख रुपए में उमरा हो जाएगा, समझ गए? तो कोशिश ये कीजिए कि जब अल्लाह देगा, जब वाजिब होगा तब हज कीजिएगा, उसके इंतजार में रसूलुल्लाह की बारगाह तर्क मत कीजिए। ऑर्डर में क्या कर रहा हूं, अगर लाख रुपया है तो चले जाओ कुरान की आयत पढ़ो, खुदा तूने कहा था हमारे नबी के पास आओगे तो हम माफ कर देंगे, साहेब हम आ गए हैं,
सलावात बे मोहम्मद वा तो जब रिवायत पढ़िएगा मौजू से हट के, तो रिवायत में पड़ोसियों के बड़े हुकूक गिनाए गए हैं। यहाँ तक के मौला एक जगह फरमाते हैं कि इतना ज्यादा रसूलुल्लाह ने पड़ोसी पड़ोसी फरमाया कि हम लोगों को शक होने लगा कि कहीं मीरास में न पड़ोसी को हिस्सा दिला दे। समझ गए आप, तो पड़ोसी लोग हैं। है अभी दो तीन आदमी एक जगह तशरीफ ले आइए, सलावात बर मोहम्मद। हमने अपना पड़ोसी का हक अदा कर दिया, अब वो ना समझे तो हम जबरदस्ती थोड़े करेंगे। तो वलो अन्नहुम, तो अब अगर चाहते हो, गोया पहला नुस्खा क्या था, हिदायत चाहते हो तो हुसैन के पास आओ, नजात चाहते हो तो इनके पास आओ। अब दूसरा नुस्खा पैगंबर ने दिया क्या, खुदा उससे मोहब्बत कर, और ये तय हो गया कुरान के रूह से कि नबी की बात कट नहीं सकती। तो गोया दूसरा नुस्खा पैगंबर ने ये दिया कि अगर माशूक खुदा बनना है आशिक हुसैन, सीधी बात। दूसरा नुस्खा ये है, अगर महबूब खुदा बनना है मुहिब्बे, अच्छा ये तो एक बात हो गई, नुस्खा मिल गया। अगर कहीं नुस्खा टकरा जाए, तब कुरान का नुस्खा कुछ हो हदीस का नुस्खा कुछ हो, तो क्या माना जाएगा वकील साहब, कुरान को। का क्या इसमें कहीं टकराव है, मैंने कहा भाई कुरान में भी ये नुस्खा बताया गया है कि क्या करो कि अल्लाह मोहब्बत करेगा, और ये भी बताया है कुरान ने कि अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है उसको माफ करता है। अभी अर्ज करता हूं मैं, सलावात बर मोहम्मद। तो नबी का नुस्खा क्या है, अगर चाहते हो महबूब खुदा हो जाओ, मुहिब हुसैन बन जाओ, चाहते हो कि अल्लाह तुमसे इश्क करे, तुम हुसैन से इश्क करो, मगर कुरान नुस्खा दूसरा बताता है, इरशाद होता है कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी। ए पैगंबर आप कह दीजिए कि अगर तुम दावा करते हो कि अल्लाह से मोहब्बत करते हो, तो तुम्हारे दावे की सच्चाई यह है कि फत्तबिउनी, मेरी इत्तबा करो, मेरी पैरवी करो। साहब आपकी पैरवी करने से क्या होगा, अब कुरान कहता है युहिब्बुकुमुल्लाह, नबी की पैरवी करोगे तो अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा, और अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है उसके साथ क्या होता है, युहिब्बुकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, और अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को भी माफ कर देगा। तो कुरान का नुस्खा क्या हुआ, महबूब खुदा बनना है रसूलुल्लाह की पैरवी करो, हदीस क्या कहती है, महबूब खुदा बनना है मुहिब हुसैन बन जाओ। तो दोनों में टकराव है कि नहीं है, आपका नुस्खा है कि हमारी पैरवी करो कुरान का, और आपका नुस्खा है कि हमारे बेटे से मोहब्बत करो। तो साहब आपकी मानेंगे कुरान की, तो उसका दो दुना चार है भैया, क्या कहा कुरान ने, पैरवी करो। पैरवी का क्या मतलब है, हम जो करें वो करो ना, यही तो पैरवी हुई। तो क्या हमने हुसैन से मोहब्बत नहीं की, हमने हुसैन के लिए खुतबे को नहीं तोड़ा, हमने हुसैन के लिए सजदे को तूल नहीं दिया, हम हुसैन के लिए नाका नहीं बने, ये मोहब्बत नहीं है तो क्या है, सलावा दर मोहम्मद। और क्या शख्सियत है मेरे मौला की, पहले मैं खूब खेल काटा दुरुस्त करूं फिर आता हूं अपने मौस। बहुत मशहूर किस्सा है, कोई नई बात है, सबको याद है, मगर उसमें जो वकील लोग बैठे हैं, जो सवालात निकल के आते हैं,
समझ गया। एक साहब हमसे नाराज थे एक जमाने में, तो कहने लगी कमबख्त अगर मौलाना ना होता तो प्राइम मिनिस्टर होता, हमारी समझ में आता कि शायद हम वकील हो जाते। सलावत फरमाओ या फिल्म में चले जाते, वो भी कभी कभी आंख बंद करके फिल्म बनाया करते हैं रिवायत पढ़ के हदीस पढ़ के, तो उससे ये होता है कि या तो फिल्म इंडस्ट्री में जाते या वकील हो जाते। सलावत फरमाओ। मशहूर है दास्तान, हजरत खुतबा दे रहे हैं रसूलुल्लाह, इमाम दाखिल हुए है ना, बचपना है, अबा का दामन पैर में उलझा, क्या हुआ चौधरी साहब, हजरत गिर पड़े। उसके बाद बोलिए वकील साहब, पैगंबर उतरे, तो उतरने का मतलब यह खुतबा रुका है ना, सीधी बात है, उतरे गए, उठाया लेके आए, यह है किताब में, अक्ल इसको कबूल कर सकती है? सवाल यह, दरायत की कसौटी पे रखिए तो क्या अक्ल इसको मान सकती है? मेरी इस महल्ले में इलाके में कोई रिश्तेदारी, ये बगल वाला मेरे बगल के गांव का है, बस इतना है इस इलाके में, वो भी इसका बाप जानता है, लड़कों ने तो अब पहचाना है, समझिए। तो अब हम यहाँ मजलिस पढ़ रहे हैं, तकरीर कर रहे हैं, एक मरतबा हम लोग चले, वो बंगलौर में वो एक मौलाना है जो मशीन लाए हैं 10 लाख रुपए की, तो वो ईरानी रोटी बनाते हैं, तो हमने कहा यार हमारे यहाँ जनाना ताबूत होता है, वो रोटियाँ भेज देते हो, तो उन्होंने कहा ठीक है। एक दिन उन्होंने फ़ोन किया कि वसी भाई हमने कार्गो से भेज दिया, जाके ले लीजिए। तो अब्बास भाई के पास उस वक्त वो थी वैगन आर, वही बेहतर थी, सीट गिरा के चले, जैसे ही लेके निकले तो वो रोक लिया पुलिस वाले ने। अब वो साहब लगाया इतना लंबा कमर्शियल, इतने दिन का दकाय हजार, तो अब्बास भाई कहने लगे कि आरिफ को फोन कीजिए, आप तो बहुत फंसा रहा है। तो हमने फोन किया, उनका दीजिए दरोगा को, तो इन्होंने कहा भैया, मैं कहा ठीक है लाओ, अच्छा 500 रुपया लाओ दरोगा जिनका, 500 रुपया लाओ, 500 रुपया दे दिया। जैसे ही एयरपोर्ट से बाहर निकले तब तक एक फोन आता है, आप वासी हसन जी बोल रहे हैं? मैंने कहा जी। कितना लिया उसने? हमने कहा साहब 500 रुपया। कहने लगे वो मुसलमान सिपाही है। आदमी देखिए इस पर भी तन से बाज नहीं आता, होश में हम लोगों को रहना चाहिए। अच्छा बहरहाल भेज दीजिए ड्राइवर, तबर्रुक का था, हमने कहा जी साहब का भेज दीजिए ले लें, हो गई बात। तो वो चली गई, मुझको यही पढ़ना था, मिल गए। मैंने यार हुआ क्या? कहने लगे इसमें वसी भाई फोन कटा नहीं था, और मैंने सुन लिया कि उसने आपसे 500 रुपया मांगा, तो मुझको बहुत खला कि मैंने कहा उसके बावजूद नहीं माना। तब मैंने वो SP ट्रैफिक को फोन किया, साहब ऐसा ऐसा मेरा मैटर, मेरी क्या औकात है बताइए, मेरी कोई हैसियत है? लेकिन इतने पर कौम का हाल ये है बिना मेहमान हुसैन, वरना मेरी क्या हैसियत है? तो वो आदमी साहब वो 500 रुपया भी लौटवा देता है ना, एक मौलवी की हालत ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के तुफैल में सदके में। अभी हम यहां मजलिस पढ़ रहे हैं, मेरा बच्चा नवासा गिर जाए, बोलो ना यार भाई मुझको उतर के जाने की जरूरत पड़ेगी? बहुत पब्लिक, अरे बैठिया बैठिया मौलाना, अरे भाई देखो खून, आप पढ़िए हम जा रहे हैं डॉक्टर के यहां लेके, 1000 लोग खड़े हो जाएंगे, मेरी क्या औकात है? लेकिन मुझको आज मेंबर से उतरने की जरूरत बोलिए नहीं है, 10 लोग दौड़ जाएंगे। पब्लिक क्या कर रही थी आप समझ रहे हैं? रसूलुल्लाह तकरीर कर रहे हैं, उनका नवासा गिरा है, तो पब्लिक क्या कर रही थी? अच्छा अकल ये कहते कि अगर पब्लिक दौड़ती तो रसूलुल्लाह को जाने की जरूरत नहीं थी, तो इसका मतलब पब्लिक नहीं दौड़ी, ये बात कुछ समझ में नहीं आती। सलावत फरमाओ। ये बात कुछ समझ में नहीं आती, तो उसका जवाब जो जरूरी है कि मेरा जवाब सही हो,
एक बात समझ में आती है कि असल में चक्कर यह है इमाम हुसैन के साथ जो एक बड़ी दिक्कत है वो ये कि वो खाली रसूलुल्लाह के नवासे नहीं है। पहुंचे नहीं पहुंचे, क्या मतलब? मैंने कहा कि वो हजरत अली के बेटे भी हैं, ये एक बड़ी दिक्कत है। हजरत अली का बेटा होना क्या मतलब दिक्कत की बात है? मैंने कहा भी समझा रहा हूं मैं आपको, रसूलुल्लाह की वफात कब हुई है वकील साहब? सन 11 हिजरी। वाकई करबला कब हुआ है? सन आफ्टर 50 ईयर ऑफ वफात पैगंबर वाकई करबला हुआ है। यस, इमाम ने करबला में पूछा कि मुझे क्यों कत्ल करते हो? क्या जवाब था? बुग्धन लिअबीक, तुम्हारे बाप की दुश्मनी में क्या किया है इनके बाप ने भाई? इसमें तो 50% से ज्यादा लोग अक्सरियत हुआ है जिसने जो हजरत अली को शायद देखा भी ना हो। क्या किया इनको? इनसे कोई मतलब नहीं है। फुफ्फू ने बताया था कि तुम्हारे फुफ्फा को खैबर में अली ने मारा था। हाँ, खाला ने बताया था कि खालूजान को खंदक में अली ने मारा था। चच्ची ने बताया था कि अम्मूजान को ओहद में अली ने मारा था। ये सुन सुना के 50 साल के बाद तो दुश्मनी ये है। पैगंबर की जिंदगी में अभी कितना दिन हुआ खैबर को? 5 साल, 4 साल, 2 साल, अहजाब को कितना दिन है ना? तो अब जितने उस मजमे में है, किसी का भाई, किसी का बेटा, किसी का बाप, किसी का चचा, सबको तो कोई ना कोई जख्म लगा है। छोड़ो यार, अली का बेटा तो जाने दो। ये जवाब दे सकते हैं आप, बट ये जवाब काबिले कबूल नहीं है। क्यों? इसलिए कि कुछ काम आदमी न चाहते हुए मजबूरन करता है। सलवार पर कुछ काम आदमी न, हम बहुत तपते हैं वकील साहब से, फूटी कौड़ी आवाज तो इनकी ऐसे लगती जैसे जो है वो कोई हथौड़ा मार रहा है कान में, लेकिन उसके बावजूद सुभान अल्लाह ये क्या हरकत है? कह यार वकील है, हाई कोर्ट प्रैक्टिस करते हैं, बना के रखो, कभी काम ही दे जाएंगे। तो आपकी बनती हो या ना बनती हो, मसलहतन भी आदमी कभी ना चाहते हुए करता है। तो हजरत अली से बने या ना बने, लेकिन रसूलुल्लाह को दिखलाने के लिए पब्लिक को दौड़ना चाहिए था। अकली बात है ना, ताकि कल को यार रसूलुल्लाह वो तो फला उठा लाए, हम भी गए थे हुसैन को उठाने। तो कम से कम पैगंबर को दिखलाने के लिए आदमी को ये काम, बोलिए चलिए साहब नहीं किया, आपकी वही पहली वाली बात मान लेते हैं। लेकिन वो उसमें एतराज ये है कि क्या जितने लोग थे सबको हजरत अली से प्रॉब्लम थी? सलमान को भी, अबूजर को भी, अम्मार को भी, ये लोग क्या कर रहे थे? ये लोग क्यों नहीं गए? तो उसका जवाब यह है कि शायद उस दिन ना रहे हो, यह एक जवाब हो सकता। लेकिन आप भी अपने यहां इस चीज को महसूस करते, हम लोग हमारे यहां फैजाबाद में एक बेचारे हसीन अख्तर, क्यों शबी साहब, हमें किसी की मजलिस हो उनको खबर होना चाहिए उसने कहा हो ना कहा हो, इत्तला हो ना हो, जाकिर पसंद है नहीं पसंद है, हसीन अख्तर यहां मौजूद रहेंगे और जोर से ना। तो आज भी ऐसे मोमिन हैं कि जिनसे कोई मजलिस छूटती, आप सोच सकते हैं कि कहीं पैगंबर तकरीर कर रहे हो सलमान गायब है, ये बात दिमाग में आ सकती है? कहीं रसूलुल्लाह पढ़ रहे हो और अबूजर गायब हो, तो ये बात भी कुछ समझ में नहीं आती। तब हुआ क्या? किताब कहती है कि रसूलुल्लाह गए, अकल कहती है कि पब्लिक को जाना चाहिए। तो बहुत गौर करने के बाद नायाब भाई एक ही बात समझ में आती है कि ये सब अस्हाबे किराम पैगंबर पर जान छिड़कने वाले, समझ गया, अली का मैटर ही नहीं है, उनसे पसंद हो ना पसंद हो जो भी हो, पैगंबर के आशिक सब, अक्ल कहती है सब दौड़े होंगे। बट इसके अलावा कोई जवाब समझ में नहीं आता कि पब्लिक दौड़ी होगी, मे बी के
सभी हटिए, आप लोग साइड हटिए, कोई नहीं, मैं जा रहा हूं। इसके अलावा कोई जवाब समझ में आता नहीं, यही हुआ होगा। मैं कोई किताब की बात नहीं कर रहा हूं, मैं भी कि यही एक। तो अब अगर ऐसा है तब पैगंबर से सवाल होगा, साहब इतना डिस्टर्ब करने से क्या फायदा, मजलिस रुकेगी, आप जाएंगे लाएंगे, अरे कोई पहुंचा देगा। और जब नहीं पैगंबर आवाज दें, आज पहला दिन है, सबको हैसियत अपनी पता होना चाहिए, कल को किसी के दिमाग तो बस पाने में सही, हमने इमामत को सहारा दिया। सलावत लोग हैं माशाल्लाह। अगर इसका डिस्टर्बेंस हो जाता है, हम गांव देहात में कुछ नहीं होता है ना, कभी कभी मुर्गा कोको कोको को उड़ता हुआ चला जाता है, समझ गया, कभी कुत्ता चला आता है, तो वो दद दद दद। तो जब डिस्टर्ब होती है मजलिस, तो उसको रीस्टार्ट कैसे किया जाता है, उसका क्या तरीका है चौधरी साहब? आदमी एक सलवात पढ़वा देगा और ज्यादा से, हाँ तो मैं ये कह रहा था बस ना, उसके बाद आगे तो रसूलुल्लाह को भी यही कहना चाहिए था, हाँ तो बात कहां पहुंची थी, हाँ तो ये कह रहा था। मगर जो रिवायत कहती है, यहां रुकने की जगह है कि अब जब इमाम हुसैन सलामुल्लाह अलैह को लेके आए, तो पिछली बात जो थी वो तो खत्म, अब फिर से नई आयत पढ़ दी, क्या इन्नमा अमवालुकुम कुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारा माल तुम्हारी आजमाइश फितना, तुम्हारा माल तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश का सबब है। फितना यानी आजमाइश, फितने को फैलाना बोला जाता है, हाँ क्या है वो हजरत कुना फितना, तो वो क्या फितने के मानी क्या है, आजमाइश के। और एक फितना तो से है, फितना माने दिमाग का, उसके लिए भी रिवायत इय्याकुम वल फितना फइन्नहा तख्तमुल फितना, ज्यादा खाने से परहेज करो, ज्यादा खाना ज़हानत को कम कर देता है। सलावत दर मोहम्मद। तो इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तेज़े तुम्हारा माल तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश का सबब है। या रसूल अल्लाह माज़ अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह खाकम बदन, आप भी हम लोगों की तरह हैं, हाँ हर सलवात के बाद नया मौजू है, क्या मतलब? ने कहा अभी तकरीर कुछ हो रही थी, फिर अचानक आपने एक नई आयत पढ़ दी बेरब्त। अजब ने हजरत कहे क्यों बेरब्त क्यों? हमने कहा वो बयान तो कुछ था। कहा यार पिछले बयान से क्यों जोड़ते हो, एक वाकया भी तो हुआ है, उससे क्यों नहीं जोड़ते, वाकया क्या हुआ है बोलिए सर। इमाम हुसैन गिर पड़े हैं, आयत क्या पढ़ी जा रही है, औलाद आजमाइश का सबब है। तो अब अगर उस मुनासिबत से ये आयत पढ़ी गई, तब हुसैन के गिरने की मीनिंग क्या है? इमाम हुसैन गिरे नहीं है, रसूलुल्लाह की आजमाइश हो रही है। या रसूलुल्लाह हुसैन के गिरने में कौन सी आजमाइश है? अजब नहीं हजरत जवाब दे, कोई समझे ना समझे, तुम लोगों को समझना चाहिए खिताबत का मिजाज ये है। खतीब का हाल यह है कि वो सब बर्दाश्त कर लेगा, मजलिस के दौरान खलल और डिस्टर्ब बर्दाश्त नहीं करता। ये हुसैन गिरे नहीं थे, खुदा अपने हबीब का इम्तिहान ले रहा था, देखे मेरा हबीब अपने खुतबे को अहमियत देता है कि बकाए इस्लाम की जमानत हुसैन इब्ने अली को अहमियत है, और मैंने भी खुतबा तोड़ के हुसैन को उठा के इम्तिहान में कामयाब किया। सलावत मोहम्मद। सलावत मोहम्मद।
तो 8:10 से 8:46 35 मिनट में हम आपको यहां तक लाए कि हजरत सैयदुश्शुहदा का बोलिए मर्तबा क्या है। एक आपको याद है वो जो हरवाहा था आपके यहां, क्या नाम था उसका, आपके अब्बा के जमाने में क्या नाम था उसका, लहुरी ना, हाँ लहुरी। तो लहुरी जो है वो इनके यहां काम करते थे, बहुत तवज्जो से सुनिए। तो एक दिन जो है चौधरी साहब मरहूम ने, उनका मिजाज इस तरह का था, तो उन्होंने कहा कि ये मिसाल है, मेंबर पे झूठ नहीं बोल रहा, मिसाल दी जाती है जहन को करीब करने के लिए, सच झूठ की बहस नहीं होती। तो चौधरी साहब ने बुलाया कि लहुरी यहाँ आओ। हाँ साहब, लड़का तुम्हारा किस क्लास में पढ़ रहा। साहब कहाँ पढ़ाई कर पाएगा हमारे पास इतना। अच्छा सुनो, ये पर्चा लो, वहाँ चले जाना और वहाँ स्कूल में दे देना, और फीस उस का कह देना, हम देख लेंगे। तो खैर साहब, वो लहुरी का लड़का हाई स्कूल कर लिया उसने, इंटर कर लिया उसने, बी अच्छा इतने भी नहीं है अल्लाह वाले कि हम 50 लाख लगा के MBBS करा देंगे। तो जनरली चलो भाई PG कर लिया, MA कर लिया, तेज था। और वो साहब कुछ ट्यूशन करके खुद का शौक, इलाहाबाद 1-8 साल तैयारी का, पहले अटेम्प्ट में IPS। अब साहब वो मालूम हुआ बगल का जिला जो है सुल्तानपुर का, उसमें SP होके आ गया। अब बताइए सबसे ज्यादा जो इंतजार होगा चौधरी साहब को किस बात का, आना चाहिए, पैर छूना चाहिए, साहेब आपाय की वजह से होना चाहिए ना। अब काहे को आवे भाई, IPS हो गया। मालूम हुआ साहब 2 महीने के बाद एक दिन दरवाजे पे जीप रुकी, चौधरी साहब कौन है, बोलो, साहेब ने बुलाया है आपको। बोलिए सर, जाएंगे। उसको शर्म नहीं आती हमको बुलवाते हुए, हम न होते कहीं ट्रैक्टर चला रहा होता, कहीं खेत जोत रहा होता, हमको बुला रहा है जिसने पढ़ा लिखा के यहां पहुंचाया। बोलिए वकील साहब, अच्छा लगेगा, जाएंगे आप। ये अरब लोगों की पोजीशन क्या थी, कबल रसूल बकरी चराते थे, ऊंट चराते थे, यही सब काम था इन लोगों का। 360 बुतों के सामने जो है वो नतमस्तक होते थे। पैगंबर ने आके इनको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, सिविलाइज किया है ना, और बाकायदा एक गवर्नमेंट का पूरा खाका तैयार करके दिया। हालात ऐसे बदले कि साहब वही लोग अब खुद उस पर काबिज हो गए। किसी भी मिशन को आगे बढ़ाने के लिए जहां रहबर का इखलास चाहिए, वहीं 2 चीजें और होती हैं, एक पैसा, दूसरे ताकत। तो नबी तो अपनी जगह, अब 2 चीज और चाहिए, एक का नाम है पैसा, एक का नाम है ताकत। पैसा किसका लगा, वो कौन थी हुसैन की, ताकत किसकी चली, वो कौन थे हुसैन के बाप। तो जिसके नाना नानी बाप की वजह से आज ये सब पूरा है, हाँ उसके बेटे को। अच्छा जो साहब बुलवा रहे जरा उनका भी सुन लीजिए एक मिनट, सलवार इसको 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 ध्यान रखिएगा, बाद में काम देगा, तो इसलिए अभी सुना देते हैं। तो आजकल जो गवर्नर साहब है मदीने में, उनका नाम है क्या, वलीद। ये वलीद पहले गवर्नर था कहां का, कूफे का, खलीफा सिवम के जमाने में ये वलीद साहब जो थे वो क्या थे, गवर्नर थे कूफे के। पीते खूब थे माशाल्लाह से, हाँ। जोश मली आबादी ने पूछा से पूछा किसी ने कि आपका फला के बारे में क्या ख्याल है, कल लगे बहुत अच्छा ख्याल है, कह सुना आप शिया हो गए, कब वो अपनी जगह है, कद इनसे क्यों, कल वो भी पीते थे, हम भी पीते हैं। सलवात पर मोहम्मद। तो वलीद जो है एक दिन तो हद कर दी उसने, देखिए आज भी बर्दाश्त नहीं करेगा कोई, चढ़ा ली ज्यादा। सुबह को अव्वल तो बड़ी मुश्किल से कनीज ने उठाया, समझिया किसी सूरत से झूमते झामते, अच्छा
पहुंचे वहां का मस्जिद में। आप कैसे पढ़ा, हमको कभी तजुर्बा नहीं है, बहरहाल आप अंदाजा कर लें, समझा। तो दो की जगह चार पढ़ गए। किसी ने कहा साहेब ये क्या कम है और पढ़ा दें। ये वो चीज थी कि जो पब्लिक बर्दाश्त नहीं कर सकती। देखिए ऐसे हाकिम आप हजार बदमाशी कीजिए उतनी बात नहीं है, लेकिन आप बदाम दीन मुसल्ले इमामत पर शराब पी के, ये वो जगह थी जिसने पब्लिक को बिल्कुल परेशान करके रख दिया। नतीजा ये कि पूरा एक डेलीगेशन मालिक अश्तर की सरबराही में मदीने आ गया और इतना दबाव बनाया कि न झुकने वाला मिजाज इन लोगों का भी था, मगर ये मैटर ऐसा था। अच्छा वहां मरवान थे दामादुल मिल्लत, समझ गया, और पूरा सब कुछ जो है वो इनके हाथ में था, खलीफा की मोहर और सब। तो मरवान ने सोचा यार ये मामला जो है वो बगैर हटाए सेट नहीं होगा, हटा दिया इसको, डिसमिस कर दिया गया। कौन? वलीद। ये वहां से भाग के मदीने नहीं आया, इसलिए मदीने में हजरत अली भी हैं, शराब पीने की हद जारी हो जाएगी, कोड़ा पड़ेगा, भागा शाम, हो गई बात। अब जब हालात बदले, समझ रहे हैं आप, यही वलीद जो कल को बर्खास्त किया गया था कूफे से, आज मदीने का गवर्नर है। गौर फरमा रहे हैं आप, ऐसा शराबी कबाबी आदमी आदमी भेज रहा है, आदमी नहीं रिवायत में हो गए लड़का लौंडा, ये भी एक तरह से तौहीन की खातिर किया जा सकता है कि आप बच्चे से बुलवा लीजिए किसी को, चपरासी से बुलवा लीजिए किसी को, सलावत दर मोहम्मद। तो लड़का आया, ईशा के बाद का टाइम था, इमाम अलैहिस्सलाम मस्जिद में थे, अब्दुल्ला इब्ने जुबैर भी थे। लड़के ने आगे कहा कि साहेब आपको दरबार में बुलाया गया, वलीद ने बुलाया। अब्दुल्ला इब्ने जुबैर ने इमाम की तरफ देखा, हजरत ने कहा कि इन्नी अदुन्नो, मेरा ख्याल यह है कि मर गया और यजीद बैठ गया है। मैं ये समझता हूं, जहां तक मेरी फीलिंग है, कि वो बैत वैत का चक्कर है। ये इमाम ने पहले बता दिया भाई मस्जिद में, तो कतो क्या जाएंगे। अब्दुल्ला इब्ने जुबैर ने कहा कि हाँ हम तो मुनासिब नहीं समझते, वो तुम्हारा मैटर, मैं जाऊंगा। अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर भाग गए, मदीना छोड़ दिया, मक्के चलेगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मस्जिद से आए घर, क्या जल्दी थी, घर पहुंचते पहुंचते फिर वो लौंडा आ गया, साहब आपको बुलाया जा रहा है। इमाम ने कहा चलो आते हैं। अब इमाम आए, बोलिए एसपी साहब ने बुलवाया तो आप नहीं तैयार हुए हैं, ये शराबी कबाबी फातिमा के लाल को, हाँ नबी के नवासे को दरबार में बुला रहा है, क्या जवाब देना चाहिए, क्या है साहब, कौन बुला रहा है, शर्म नहीं आती, वह शराबी कबाबी आदमी अभी कल निकाला गया था कूफे से शराब पीने चक्कर में, उसके बुलाने पे होगा, भाग जाओ यहां से। ये जवाब इमाम का होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था, आप लोग होते क्या जवाब देते नायाब साहब, बट इमाम ने यह जवाब नहीं दिया, चले गए। मौला इतना क्यों, ऐसे लोगों के आप बुलाने चले गए, हजरत जवाब देंगे, कोई एतराज करे या ना करे तुम लोग नहीं बोल सकते हो, क्यों कहिए और कहीं कि नहीं, तुम्हारे इंडिया की बात है, इतने सब के बावजूद तुम्हारे यहां जाकिर नायक नाम का एक आदमी पैदा हो गया है जो उस यजीद को रजी अल्लाह कह रहा है। अब अगर हम टाइट जवाब दे देते तो जानते हो मुअर्रिख क्या करता, यजीद इस हद तक जाने के मूड में नहीं था, वो तो एक जो है शिष्टाचार की मुलाकात चाह रहा था, गवर्नर से कहा था जरा समझ लो बुला करके राय ले लो, यजीद इस हद तक जाने के मूड में थोड़ी था। ये तो इमाम हुसैन ने साहब पहुंचते ही इतना टाइट जवाब दे दिया कि राज हट तो मशहूर है ही है, तब यजीद ने कहा अब तो बैत लेके रहेंगे, अगर मैं नहीं जाऊंगा पूरी करबला मेरे अकाउंट में लिख दी जाएगी, सलावत। गौर कर रहे हैं आप क्या हुआ, चले गए जल्दी जल्दी चले गए। अब बोलिए
देखिए दिखावा चाहे जितना कीजिए वकील साहब, वही बात फिर से तपते हैं हम इनसे, लेकिन उसके बावजूद सुभान अल्लाह, लाख सुभान अल्लाह कहिए, चेहरा बता देता है कि ये सुभान अल्लाह की गहराई क्या है, क्या है या नहीं। फितरी बात, आदमी कुछ करने जाए चेहरे के उतार चढ़ाव पर बड़े से बड़ों को कंट्रोल नहीं हो पाता है, बड़ी मेहनत का काम है, लेकिन इमाम बोलिए चेहरे पर कंट्रोल है। आप इमाम पहुंचे, इसको जहन में रखिएगा, आप इमाम पहुंचे, हाँ भाई क्या बात है, इंतकाल हो गया, क्या जवाब होना चाहिए था हजरत का, मर गया, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है पालने वाले, ये जवाब दे सकते थे। वही बात आती, उसका तो बाप मरा था, ये वहां खुशी मनाने लगे, तो यजीद ने कहा अब तो बैत ले, पूरी करबला इमाम हुसैन के जिम्मे कर दी जाती, तो खुशी का इजहार तो कर नहीं सकते, फिर क्या करें, हाय कब, अरे अरे अल्लाह मगफिरत करे, मरहूम बड़े मोमिन आदमी थे, ये सोच सकते हैं आप, तो न इजहार अफसोस कर सकते हैं न इजहार मसर्रत, हाँ करें तो क्या करें। अब वही आइए, इमाम को चेहरे पर भी कंट्रोल है, भाप नहीं सकते कि अंदर की कैफियत क्या है, कुरान की आयत पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है, जैसे ही कहा गया इंतकाल हो गया, इमाम ने एकदम सपाक इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, सबको मरना है, मेन मुद्दा बाओ बुलाया क्यों है, सलावात दरब बस खत्म किया, हाँ 58 हो गया 17 मिनट है, बुलाया क्यों है तुमने, उन्होंने कहा साहब बैत कर लीजिए, बस 2 मिनट यहां रुक जाइए, बैत कर लीजिए, पहला बैत कर लें, इट्स पॉसिबल नहीं, तो एक बात तो सब तय हो गए कि बैत तो नहीं होनी, बगैर बैत के दरबार से निकले कैसे, नंबर एक क्या कहा, बैत, मैं फातिमा का लाल अली का बेटा, वे क्या कह रहे हो, शराबी कबाबी, मैं बैत करूंगा, तरफ ये जवाब नहीं हो सकता, वही मुसीबत आएगी जो मैं शुरू से अर्ज कर रहा हूं, साहब इतना टाइट जवाब दे दिया, शायद इस हद तक यजीद हाँ न जाता, मगर इमाम हुसैन की वजह सारा मामला खराब हो गया, इतना सख्त जवाब दिया, तो अब ये तो कर नहीं सकते, तो क्या करें। दूसरा गलत वादा माजल्ला, जैसे हम लोग कर लेते हैं चीटिंग, अरे यजीद कोई बाहर का थोड़े ही है यार, काहे के उधर देखेंगे वीर को, और कल परसों बताते हो जाएगी, भैया टेंशन किस बात का है, वहां से टाइम लेते चले आते और फिर मदीना छोड़ देते, ढूंढो, ये अगर कर लेते तब फिर मौर्रिख लिखता कि यजीद इस हद तक जाने के मूड में नहीं था, लेकिन साहब आप नवासे रसूल हैं, रात को वादा करते हैं सुबह धोखा दे देते हैं, तो ये इमाम की फितरत के खिलाफ है, सियासत तो अपनी जगह है, फितरत के खिलाफ है, तो ये भी नहीं कर सकते, न बैत कर सकते हैं, न सख्त जवाब दे सकते हैं, न गलत वादा कर सकते हैं। अव्वल तो कोशिश कीजिए कि टीवी पर बैठिए मत, आजकल का जो माहौल है, कोशिश कीजिए कि टीवी पर बैठिए मत, वो चाहे 5,000 दें चाहे 10,000 दें, अगर कहीं बहुत मजबूरी हो गई तो कोशिश ये कीजिए कि जवाब न दे के एंकर से सवाल कीजिए, सलवात दरबा में, अभी आपको समझा रहा हूं, कोई जरूरी नहीं कि हर बात का जवाब दीजिए, उससे सवाल पूछिए ना। इमाम हुसैन ने सिखाई है ये बात कि तुम क्यों बाध्य हो जवाब देने पर, ऐसा घुमाओ कि सामने वाला जवाब दे, तो आप बैत कर नहीं सकते, सख्ती से इनकार कर नहीं सकते, गलत वादा, आप यहां से निकले तो कैसे निकले, जाने कुर्बान हमारी इमाम पर, हजरत ने ऐसा घुमाया कि हम जवाब ना दे तुम जवाब दो, इमाम ने कहा अच्छा ये बताओ वलीद, क्या बैत का मैटर इतना हल्का है कि रात की तारीकी में खामोशी से तय हो जाए, खामोशी से तय हो जाए,
सब आदमी सोचने, मतलब कहना क्या चाहते हैं। हजरत ने फरमाया कि ये तो पब्लिक मैटर है। कहाँ? कहते तो जब पब्लिक मैटर है तो मेरे लिए इतनी जल्दी क्यों है? सवाल पे सवाल, हाँ तो मेरे लिए इतनी जल्दी क्यों है का मतलब का देखो ऐसा। अब इमाम ने जवाब दिया, सुबह होने दो, पब्लिक को इकट्ठा करो, खामोशी से क्यों? पब्लिक के सामने अब इमाम का जो नंदुर, फिर हम देखेंगे अय्योना अहक्को बिल खिलाफती वल बैया। पब्लिक के सामने बात रखो, फिर वहां डिसाइड होगा कि हम में और यजीद में खिलाफत का हकदार है कौन। न इकरार किया है न इनकार किया है, अपना दावा भी रख दिया। सलावत दर मोहम्मद फरमाने हो गई बात। ये अंदाज ऐसा था मौला का कि वली दुआ आ गया। हाँ ठीक फरमाया आपने, ठीक फरमाया, सही कहा आपने। तब तक वो दमादुल मिल्लत। देखिए जब आप दुश्मनी अहले बैत पर गौर फरमाएंगे तो दोनों दुश्मन हैं, बट अगर वलीद 20 है तो मरवान 21 है, वो भी जो है वो दुश्मन अहले बैत एक तरफ, दूसरी तरफ कहीं ना कहीं अंदर कसक है कि कल मैंने इसको बर्खास्त किया था, आज ये गवर्नर है और मैं साहब जो है वो हवाई चप्पल पहन करके जो है वो राठवेली से वसीका, वसीका से राठवेली करता हूं खाली है? तो कहीं ना कहीं कसक उसको वलीद के बारे में है। अब जब वलीद ने कहा ठीक है तशरीफ ले जाइए, इसको मिल गया मौका, मरवान को अपनी बात रख दो, हुसैन के खिलाफ जाएगी तो ठीक, वलीद के खिलाफ जाएगी तो ठीक। ये आजकल भी सियासत में हो रहा है, अगर आप खबरें उबरें देखते हैं तो। सलावत दर मोहम्मद। अब उसने जो है वो मशवरा, हे वली ये क्या कह रहे थे? कह यार बात सही है, ठीक है, कसन अगर इस वक्त चले गए तो फिर हाथ ना आएंगे, तो अभी अभी बैत लो या सर कलम कर दो। ये आधे घंटे से मैं आपको दिखा रहा हूं इमाम हुसैन बात टाल रहे हैं, दरबार में जाने से लेके अब तक इमाम हुसैन बात टाल रहे हैं ना। लेकिन अब उसने ये अब कहा कि अभी या बैत ले लो या सर कलम कर लो। अब भी अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम गर्दन झुका के चले आए तो साहेब जुल्फिकार के फर्जंद पर बुजदिली का इल्जाम आ जाएगा। हर जगह चुप रहना भी ठीक नहीं है, ये तो अहले बैत ने सिखाया है कि जहां तक बात टल सके टालो, फितने की शुरुआत तो मत करो, लेकिन ऐसी मंजिल आ जाती है जहां चुप रहना भी गलत है। अब अगर इमाम वहां भी चुप रहते तो बुजदिली का इल्जाम, जैसे ही मरवान ने कहा मार दे या बैत, तब मेरा मौला बोल पड़ा सुन अय्युह अमीर इन्ना अहल बैत नबुवा फमौज़िअ अर्रसाला फमुख्तलफ अलमलाइका, ए हाकिम हम अहल बैत नबुवत हैं, हम रिसालत की कान है, कायनात की इब्तिदा हमसे, दुनिया की इंतहा हमसे। ये यजीद जिसकी बैत की बात करता है, रजुलुल फाजिर, अब ओपनली बोल रहे हैं ना, शेख बदकार आदमी, कातिल नफ्स मुहर्रमा, ये बेगुनाहों का कातिल, शारिबुल खुमूर, ये शराबी आदमी, सुन मिसली ला युबायउ मिसला, मेरे जैसा कभी यजीज जैसे की बैत नहीं कर सकता। अब तो ओपन कह दिया ना, पूरी धमक के साथ पूरा टाइट होकर के फरमा दिया ना, बड़ा दावा तो कर रहे थे या बैत ले लो या सर कलम कर लो, कुछ बोल पाए? बड़े इत्मीनान से मौला ने, ये इमाम हुसैन पहले से समझते थे इनकी औकात नहीं है कुछ कर पाने की, तब मौला क्यों टाल रहे थे? कि ये भी तुमको एक सबक देना है कि लाख ताकत हो, जहां तक बात टल सकती है फसाद और फितने से बचाओ अपने को। सलावत बर मोहम्मद। एक बहुत बुजुर्ग शख्सियत
बस 9:06 हो गया। एक बहुत बुजुर्ग शख्सियत खुतबा में, अजीम जात मरहूम शेख अहमद काफी, उनका एक जुमला है, कहते हैं माँ के बाद अगर किसी आंचल में मोहब्बत मिल सकती है तो वो बहन का आंचल है। आपके यहां लाख इख्तलाफ हो, लाख झगड़ा हो, कोई हादसा हो जाए, पड़ोसी का घर बच्चा फेंक के भागती, भैया की तबीयत नहीं ठीक है ना, जबकि मौला फरमाते हैं दुनिया में बाप बेटे बहुत हैं, याकूब और यूसुफ जैसे नहीं है। दुनिया में बाप बेटी बहुत हैं, रसूलुल्लाह और फातिमा जैसे नहीं है। दुनिया में भाई बहन बहुत हैं, मगर हुसैन और ज़ैनब जैसे भाई और बहन नहीं है। हजरत निकले माँ की तरह चाहने वाली बहन टहल रही है। इमाम आए, क्या हुआ भैया, क्यों बुलाए? बैयत तो बैयत नहीं करेंगे, तब हम मदीना छोड़ देंगे। रिवायत में है फखरज मिनहा खाइफन यतरक्कब, इमाम ने मदीना छोड़ दिया। कल की तारीख थी ना 28 रजब। एक हम लोगों के साथ सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है ना, हम लोग शिया घर में हो गए पैदा, अब बचपन से हुसैन हुसैन करते चले आ रहे, सुनते सुनते हम लोगों का दिल भी ना पत्थर हो गया, बस सुन के निकल जाते हैं। वरना आदमी बैठ के संजीदगी से सोचे कि किस दिल से इमाम ने मदीना छोड़ा। मैं एक दो चीजों पे तवज्जो दिला दूं। हाँ वकील साहब, अजान के बाद की दुआ याद है, अल्लाहुम्मा जल कल्बी बार वाली, आखिर में क्या हुआ, जाली इंद कब्र नबी ये क्या, हाँ मुस्तकर, दुनिया दुआ करे कि हमको नबी की कब्र के पास जगह मिल जाए। हाँ, और जिसने नबी की जबान चूसी वो किस दिल से मदीना छोड़ के जाए। एक दो, जनाब फातिमा की शहादत कब हुई है, रसूलुल्लाह के कुछ ही दिन के बाद, तो 90 दिन के बाद, 3 महीने के बाद, तो वही सन 11। गुस्ल दिया गया, कफन पहनाया गया, जनाजा तैयार हो गया। अभी तो गुजरी है तारीखें, आपने मजलिसों में सुना। जब जनाजा तैयार हो गया बीबी का, तो मौला ने कहा हलुम्मु तज़व्वदु मिन उम्मिकुम, आओ बच्चों अम्मा को आखिरी बार देख लो। उसके बाद जो रिवायत कहती है वो ये कि फहन्नत व नादत व साहत व मद्दत यदैहा व दम्महुमा इला सदरहा मलिया। बंदे कफन टूट गए, दोनों हाथ बरामद हुए, बीबी ने सयहा किया, व दम्महुमा इला सदरहा मलिया, कलेजे से लगा लिया। अमीरुल मोमिनीन जैसा इंसान कसम खा के मौला फरमाते हैं, जिस वक्त बच्चे माँ से लिपट के बयान कर रहे थे, मेरे कानों में किसी की आवाज आई जमीन और आसमान के दरमियान से, अले बच्चों को माँ से अलग कर दो, फरिश्तों में कोहराम बरपा। ये वाकया ऐसा है कि न इससे पहले कभी हुआ और न इसके बाद मुमकिन है। कहीं हो सकता है कि मरने के बाद माँ का हाथ निकल आए और चीख पड़े और कलेजे से लगा ले, तो इसको वाकये को जंगल की आग की तरह फैलना चाहिए। बट 50 साल जनरेशन चेंज हो जाती हैं, भूलने वाले भूल जाते हैं, बात पुरानी हो गई, लेकिन दुनिया भूल जाए, पहुंचे आप, दुनिया भूल जाए, जिसके साथ का ये वाकया है वो कभी नहीं भूल सकता, और खुद वो भी जिंदगी में कभी इमाम हुसैन अलैहि सलाम को याद आया हो या ना याद आया हो, लेकिन मदीना छोड़ते वक्त जब माँ की कब्र पर आए होंगे तो 50 बरस पुरानी ये बात इमाम को याद आई होगी कि नहीं, अम्मा एक वक्त वो था
जब कफन तोड़ के तुमने बच्चे को कलेजे से लगा लिया, काश अम्मा कब्र फट जाती एक बार, अपने बच्चे को फिर से कलेजे से लगा ले। शायद काफिला तैयार हो गया। इस काफिले में कौन कौन है, बस एक बात की तरफ तवज्जो दिला दे तमाम। अली असगर कई दिन के थे? सवाल। हाँ, 10 रजब एक रिवायत, 24 रजब एक रिवायत। अगर 10 रजब को मान लेते हैं तो अली असगर की उम्र क्या थी? 18। और अगर 24 रजब मान लें तो 4 दिन। देखिए आज का जमाना नहीं कि अस्पताल से आपने ऐसी गाड़ी में लिटाया लेके चले आए। उस जमाने में गर्मी, इतना लंबा सफर, ऊंट का सफर, खुद बच्चा और उसकी माँ सफर के काबिल हैं। सवाल यहाँ है, हाँ अच्छा, ऐसा नहीं है कि कोई छूट नहीं रहा है, सबको ले जा रहे हैं तो मजबूरी है। वहीं एक बेटी आपकी है नहीं है, हाँ तो क्या बुराई थी, असगर भी रह जाते, रुबाब भी रह जाते, सोगरा का भी एक सहारा और रहता। अब सवाल, वैसी मजलिस तमाम है, सवाल यह है कि क्यों इतना इमाम को इसरार है कि यह बच्चा जाएगा, 4 दिन का बच्चा, चलिए 4 ना मानिए, 18 दिन का बच्चा। हाँ, वो उस जमाने के एतबार से ऊंट से सफर करने के लायक है, वो और उसकी मां। क्यों मौला क्यों? अजब नहीं हजरत जवाब दें, असगर का जाना जरूरी है। क्यों? बस तमाम किया मैंने, मौला क्यों? अजब नहीं हजरत जवाब दें, नहीं असगर का जाना जरूरी है। क्यों जरूरी है? अगर असगर नहीं जाएंगे तो बाप की फतह का ऐलान कौन करेगा? ये अजीब बात है, ये क्या भाई, इसको 2 मिनट। देखिए कभी कभी होता है ना, आदमी के दिमाग में मफहूम होता है, वो डिलीवर नहीं कर पाता। लेकिन आप लोग मोमिन लोग हैं, गर्दन झुकी है ना, बस एक बार कहिए या अल्लाह इस इंसान को तौफीक दे के बात समझा सके। ये बताइए, बात पहुंच जाए काफी है, रो के तो घर पे भी जाके रो लीजिएगा। ये कर्बला में जो पानी बंद किया गया था उसके पीछे रीजन क्या था? इमाम हुसैन पे दबाव ना, क्यों का? इसलिए के पता है, हत्ता इस यजीद के बाप ने वसीयत की थी, किसी से भिड़ना, हुसैन से मत भिड़ना, हुसैन के सीने में उनके बाप का दिल है। तो इन सबों को अच्छी तरह पता है कि हुसैन पर कोई प्रेशर, कोई दबाव काम नहीं करेगा, नहीं तो नहीं। अब ये पानी क्यों बंद किया गया? इमाम हुसैन से नहीं मतलब, माएं जो है ना उनको अपने बच्चों की तड़प बर्दाश्त नहीं होती। अब पानी बंद करो तब लैला दबाव बनाएंगे, कर लीजिए, तब रुबाब दबाव बनाएंगे, है ना? और रुबाब के लिए तो बाकायदा इमाम का शेर मौजूद है, मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जिसमें रुबाब और सकीना ना हो। बात पहुंच गई ना। अब एक सवाल का जवाब और दे दीजिए, करबला में जितने प्यासे हैं उसमें प्यास बर्दाश्त करने की कुव्वत सबसे कम किसमें है? अब्बास में कि असगर में है? हाँ, अकबर में कि असगर में, और मोहम्मद में कि असगर में? सबका जवाब क्या होगा बोलिए? असगर, जो सबसे कमजोर है। कब ले गए? सबसे आखिर में। जो काम सबसे आखिर में हुआ वो सुबह नहीं हो सकता था, 9 मुहर्रम को नहीं हो सकता था? पानी मिल जाता अल्हम्दुलिल्लाह,
ना मिलता शहीद हो जाते तो कम से कम 10 घंटा पहले बच्चे को सुकून हो जाता ना। तकलीफ पता है बच्चे की क्या थी? पहले वो समझिए, तकलीफ मालूम है बच्चे की क्या थी? प्यास की शिद्दत का आलम क्या था? देखा है आपने गांव देहात में मई जून में गौरैया घोंसला लगाती है, देखा कभी कभी, और उसके अंडों से बच्चे निकलते हैं वही गर्मी में जून जुलाई में, गिर पड़ते हैं तो देख। अच्छा उनका कोई पालने वाला तो होता नहीं कि उनको पानी दाना दे, तो कभी कभी बच्चे इतने प्यासे होते हैं, देखा है एक, वो नहीं समझना, नहीं देखा होगा आपने, मछली तो हर आदमी देखी है ना, जब पानी से निकलती है तो मछली की कैफियत क्या होती है? तारीख में यही जुमला है, रिवायत कहती है कि जनाब उम्मे कुलसूम आशूर के दिन हजरत अली असगर को लेके आई है, फरमाते भैया ले जाओ शायद किसी को तरस आ जाए, अना तरा कई फैत अलसा, भैया देख नहीं रहे हो ये बच्चा प्यास की शिद्दत से कैसे बार बार मुंह खोलता और बंद करता है, ये कैफियत थी अली असगर, है ना? जब ये कैफियत थी तो ये काम सुबह हो जाना चाहिए था, ये काम 9 मुहर्रम को हो जाना चाहिए था ना। सवाल, जो आदमी सबसे कमजोर है प्यास बर्दाश्त करने में वो सबसे आखिर है। हाँ अजब नहीं हजरत जवाब दे, ये इसीलिए है ताकि जुल्म के दिल में कोई हसरत बाकी ना रह जाए, ये न कह सके क्या बताएं, वो जो रुबाब वाला बच्चा था ना, वो अगर 2 घंटा और रह गया होता तो इमाम हुसैन इतना चाहते थे रुबाब को कि शायद काम हो जाता। अजब नहीं हजरत जवाब दे, जुल्म के दिल में कोई हसरत बात नहीं, जो सबसे कमजोर उसको सबसे आखिर में लेके आऊंगा। रुबाब लेके आए, बस आखिरी बार इमाम ने आगोश में लिया, आए मैदान में। देखिए एक एक जगह जो है वो अगर आप गौर करें, असगर के लिए मांगा है पानी अपने को हटा के, ये गौर कीजिए आप लोग तो माशाल्लाह जहीन लोग हैं ना, इस जुमले का क्या मतलब है? डायरेक्ट असगर का पानी नहीं मांगा, पहले अपनी बात कर लेके आए, फरमाते इन लम तरहमूनी, मैं उसका उर्दू तर्जुमा कर देता हूँ, मतलब आप निकालिए, इन लम तरहमूनी, अगर मुझ पर रहम नहीं कर सकते, क्या मतलब है इसका? बोलिए क्या मतलब है इसका? मतलब जो मैं समझाऊं, मैं तुमसे रहम की भीख नहीं मांगता, नहीं करना मत करो, फरहमु हादा तफल, इस बच्चे पे तो रहम कर दो, इसकी माँ का दूध खुश्क हो गया। कोई जवाब नहीं। अगर तुम समझते हो कि इस बच्चे के बहाने से मैं पानी पी लूंगा और खुद पिला दूं, कोई जवाब नहीं, उठा लिया। बेटा हुज्जत खुदा के फर्जंद, हुज्जत तमाम कर, हुज्जत तमाम कर दो मतलब बताओ कि तुम कितने प्यासे हो, मतलब शायद ये होगा कल को कयामत में कोई ये ना कह पाए हमको नहीं पता था कि इतना प्यासा, बताओ। हुज्जत सूखी हुई जबान, पपड़ाए हुए होठों पे फिराना शुरू की, ये मंजर ऐसा था यजीदी फौज को फेर फेर के गिरिया देना हुई, कहने में इब्ने साद ने कहा इना इना हरमला इक्ता कलाम हुसैन, हरमला अब जो गर्दन झुका के भी रो रहे हैं उनसे गुजारिश है सर उठाइए मेरी तरफ देखिए, ये मैं तो एडल्ट हूं ना, ये है मेरे गले की चौड़ांग, ये है मेरे गले की चौड़ांग, 6 महीने के बच्चे के गले की चौड़ांग क्या होगी? हाँ 3 भाल का तीर, उसकी चौड़ान क्या होगी?
ये तीन बार का तीर लगेगा, बच्चे के गले में सुराख होगा। हम लोग पढ़ देते हैं कि असगर का गला छिद गया, वरना किताबों में जो लफ्ज है वो ये, तीर लगा फदोबहा मिनल वरीद इलल वरीद, बच्चा इस कान से इस कान तक जमा हो गया। बस आखिरी बात, इधर तीर लगा इधर। अब रिवायत कहती है, खुद हमारे मौलाना वसी मोहम्मद साहब क़िबला आलल्लाह मकामो, जनाब अली असगर पर उनकी किताब है पूरी अर-रदी-उज़्ज़ामी, उसमें भी उन्होंने इस रिवायत को लिखा है, जैसे ही तीर लगा फतबस्समा, बच्चा मुस्कुराया। बड़े नहीं मुस्कुरा सकते सर, बच्चा मुस्कुराया। क्या रीजन है मुस्कुराहट का? पहले समझा चुका ना, ये पानी बंद करने का दबाव। हाँ, अब जब तीर लगा असगर मुस्कुराए, ये मुस्कुराहट नहीं थी, गोया ऐलान कर रहे थे, तुम लोगों ने मेरे बाप पे दबाव बनाने के लिए पानी बंद किया था ना, ये लो देखो मैं भी चला और मेरे बाप पे कोई दबाव काम नहीं कर सका। अजब नहीं मौला जवाब दे समझे, इसलिए असगर को लाए थे, असगर ये मुस्कुराए नहीं थे, अपने बाप की फतह का ऐलान कर रहे थे। तो हुसैन की फतह का ऐलान। وسيعلم الذين ظلموا أيام